खल अघ अगुन साधु गुण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा। त्यहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिन पहचाने। दुष्टों के पापों और गुणों की और साधु के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले उपोच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिल गाए। कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की ये सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू, अम्यु सुजीवन मारहु मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंक यवनीसा। काशी मग सुरसर क्रमनासा, मरु मारो महिदेव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमा गम गुण दोष विभागा। दुख और सुख, पाप पुण्य, दिन रात, साधु असाधु, सुजात कुजात, दानव देवता, ऊंच नीच, अमृत विष, सुजीवन यानी सुंदर जीवन, मृत्यु, माया ब्रह्म, जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता, रंक राजा, काशी मगध, गंगा, कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा, ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक, अनुराग बैराग, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन्ह करतार। संत हंस गुण गहं परिहं बारी विकार। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जय दे जब दे विधाता, तब तज दोष गुण ही मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई, भले प्रकृत बस चुकय भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग यानी साधु भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। जो सुधारि हरिजन जिम लेहीं, दल दुख दोष विमल जसु देहीं। खलहु करहि भल पाए सुसंगु, मिटय न मलिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लख सुबेग जग बंचक जेऊ, बेस प्रताप पूजिहं तेऊ। उघरहि अंत न होय निबाहु, काल नेम जिम रावण राहु। जो यानी वेशधारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक ना एक दिन वह चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे कालिनेम रावण और राहु का हाल हुआ। कियहु कुबेश साधु सन्मानु, जिम जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा बेस बना लेने पर भी साधु का समान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ें रन पवन प्रशंसा, कीचहि मिलहि नीच जलगन संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनिगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच यानी नीचे की ओर बहने वाली जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के मैना तोता मैना राम राम सिमरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियाँ देते हैं।
धूम कुसंगति कारिख होई, लिखे ही पुराण मंजुमस सोई। स्वय जल अनल अनिल संघाता, होय जलद जल जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है। वही धुआं कुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के कारनामे में आता है। और वही धुआं जल, अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषण जल पवन पट, पाए कुजोग सुजोग, हों कुमस्त सुमस्त जग, लखें सुलक्षण लोग। ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र, ये सब किसी भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाख दुय, नाम भेद विधि कीन, सस शोषक पोषक समुझ, जग जस अप जस दीन। महीने के दोनों पखवाड़े में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके बढ़ाने वाला और दूसरों को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राममय जान, बंदहु सब के पद कमल, सदा जोर जुग पान। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्व, बंदहु किन्नर रजनीचर, कृपा करहु अवसर्व। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पंछी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर, सबको मैं प्रणाम करता हूँ। आप सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभवासी, सिये राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोरी जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के श्वेतज, अंडज, उद्भिज, जरायु जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सबसे भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम में जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जानि कृपा कर किंकर मोहूँ, सब मिल करहूँ छाड़ छल दो छोहू, निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाहि, ताते विनय करो सब पाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसीलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चाहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोर चरित यवगाहा, सूझ न एकहु अंग उपाऊ, मन मति रंग मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। उनके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेस मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। मत यत नीच ऊंच रुचि आछी, चह्यों अम्यो जग जुरै न छाछी। छमिहै सज्जन मोर ढिठाई, सुनिहै बाल बच्चन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बच्चनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कह तोतरी बाता, सुनहि मुदित मन पित अरुमाता। हंसी हैं कूर कुटिल को विचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर, कुटिल और बुरे विचार वाले लोग ही दूसरों के दोषों को ही भूसड़ा रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं। हंसेंगे। निज कबित कहीं लाग न नीका, सरस सो अथवा अति फीका। जे पर भनित सुनत हर साही, ते पर पुरुष बहुत जगुनाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की
रचना को सुनकर हर्षित होते हैं। ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। जग बहु नर सर सस संभाई, जे निज बाढ़ि बढ़ई जल पाई। सज्जन सकृत सिंध सम कोई, देख पूर्व विधि बाढ़ई जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर, दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ जाता है। भाग छोट अभिलाष बढ़, करहु एक विश्वास। पइहें सुख सुनि सुजन सब, खल करिहें उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और दुष्ट हंसी उड़ाएंगे।